প্রথম দফার ভোট হতে আর মাত্র 72 ঘন্টা বাকি। এরই মাঝে মঙ্গলবার রাতে ফের উত্তপ্ত হলো আসানসোল। বিজেপি নেতার বাড়িকে লক্ষ্য করে কয়েক রাউন্ড গুলি চালালো দুষ্কৃতীরা। বিজেপি যুব মোর্চার রাজ্য সহ সভাপতি দিগ্বিজয় সিং এর বাড়িতে 8 থেকে 10 রাউন্ড গুলি চালায় দুষ্কৃতীরা। গুলি বাড়ির কোনো দেওয়ালে বা দরজায় লাগেনি, ভয় দেখানোর জন্যই হয়তো গুলি চালানো হয়েছে বলে অনুমান রয়েছে বিজেপি নেতৃত্বের। ঘটনাস্থলে হীরাপুর থানার পুলিশে তদন্ত শুরু করে, একটি অভিযোগও জমা দেওয়া হয়েছে থানায়। বুধবার এখানে মধ্যপ্রদেশের গৃহমন্ত্রী আসবেন নির্বাচনী প্রচারে। তার আগে মঙ্গলবার গভীর রাতে এভাবে গুলি চালিয়ে বাড়িতে থাকা বৃদ্ধ বাবা মাকে ভয় দেখানোর একটা চক্রান্ত বলেই মনে করছে বিজেপি নেতৃত্ব। ঘটনাস্থলে পৌঁছায় হীরাপুর থানার পুলিশ। অফিসার ইনচার্জ রাহুল দেব মন্ডল গিয়ে তদন্ত করে দেখেন, প্রমাণ সেরকম ভাবে কিছুই পাওয়া যায়নি। তবে অভিযোগের ভিত্তিতে একটি মামলা করে তদন্ত শুরু করেছে পুলিশ। দিগ্বিজয় সিং এর অভিযোগ, এই এলাকাতে লোহা মাফিয়া কয়লা মাফিয়াদের বসবাস, নির্বাচনের আগে আমাকে ধরিয়ে দেওয়ার জন্যই এই কাজ করেছে দুষ্কৃতীরা, পুলিশের কাছে নিরপেক্ষ তদন্তের দাবিও করেন তিনি। খবর পেয়ে ঘটনাস্থলে পৌঁছান আসানসোলের প্রাক্তন মেয়র তথা পাণ্ডবেশ্বরের বিজেপি প্রার্থী জিতেন্দ্র তিওয়ারি এবং আসানসোলের উত্তর বিজেপি প্রার্থী কৃষ্ণেন্দু মুখার্জি। বিজেপি নেতা জিতেন্দ্র তিওয়ারির দাবি, ভোটের আগে সারা বাংলায় আতঙ্কের পরিবেশ সৃষ্টি হয়েছে, আসানসোলেও আতঙ্কের পরিবেশ সৃষ্টি করার চেষ্টা চলছে। আসানসোলের উত্তরে বিজেপি প্রার্থী কৃষ্ণেন্দু মুখার্জির দাবি, পশ্চিমবঙ্গে এখন সন্ত্রাসের রাজত্ব চলছে, নাম না করে তৃণমূলের প্রতি অভিযোগ, হেরে যাবার ভয়েই তারা মরণ কামড় দিচ্ছে সব জায়গায়। বুধবার আসানসোলে নির্বাচনী প্রচারে এসে ঘটনার তীব্র নিন্দা করেন মধ্যপ্রদেশের স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী নরোত্তম মিশ্র। তার দাবি, তৃণমূলের গুন্ডারা জেনে গেছে দোষ নামে তৃণমূল যাচ্ছে এবং বিজেপি আসছে, তাই তৃণমূলের গুন্ডারা বিজেপি কর্মীদের ভয় দেখানোর জন্য এই কাজ করেছে। তিনি এও বলেন, 23 মে বিজেপি সরকার বানানোর পর এই সকল তৃণমূলের গুন্ডারা জেলেই থাকবে। 11:01 में 5 मिनट बाकी था, दरवाजा दो आदमी थक थक आया, उसके बाद अंदर सब लोग कुछ नहीं बोले, उसके बाद 5 मिनट के बाद में फायरिंग हुआ 6 को, फिर रुक के फिर फायरिंग किया और गाली के दूर में भाग गया। अंदर में मेरा वो अवस्था था कि जैसे लगा कि वो लोग कोई घर के ऊपर बम उमनत मारते, कि फायरिंग किया, हवा फायरिंग किया, क्या हवा में फायरिंग किया, दरवाजा वजा किसी के कोट में नहीं। कृष्णेंदु दा बुला रहे, क्या नाम हुआ आपका? लेकिन आज ये फायरिंग होगा इसका अनुमान हमें नहीं था, और ये अब पानी सर से ऊपर जा चुका है, लेकिन ये तमाम माफियाओं द्वारा किया जा रहा है। अगल बगल आप देख रहे होंगे कि कोयला लोहा सब काम यहाँ चलता है, किसे मतलब कोई सुरक्षित नहीं है। मैं मतलब पूरे राज्य सरकार की पुलिस से रिक्वेस्ट करता हूं और अपने हीरापुर पुलिस स्टेशन से रिक्वेस्ट करता हूं कि इस मामले को निष्पक्ष जांच किया जाए और तुरंत कार्रवाई की जाए। ये रोकने के लिए मेरे साथ युवा जुड़ रहे हैं और मैं दिन भर यहां कार्यक्रम कर रहा हूं, मैं आप देख रहे होंगे कि कितने मतलब ये राजनीति डराने के लिए है ना कि आप लोग यहाँ से चले जाएँ, क्योंकि चुनाव के समय ये आतंक का माहौल सारे बंगाल में है और यहाँ पर ही आतंक का माहौल तैयार करने का प्रयास किया जा रहा है। एक बात और नज़र करने वाली है कि कल ही यहाँ पर मध्य प्रदेश के माननीय गृह मंत्री की आने की सूचना थी, तो कहीं ना कहीं इस घटना को हम लोग उसी माननीय गृह मंत्री जी का जो दौरा था उसके ठीक पहले ही ये घटना घटी, कहीं ना कहीं हम लोग इसमें राजनीतिक गंध देख रहे हैं। দেখা যাক ব্যাপারটা কোন জায়গায় যাচ্ছে। পশ্চিমবঙ্গে এখন এইরকম সন্ত্রাসের রাজত্ব চলছে সব জায়গায়, যেখানে পেরেছে এখন মানে মরণ কামড় দিচ্ছে, বুঝতে পেরে গেছে হেরে যাবে। দেখি ইয়ে যে তৃণমূল কে গুন্ডে হ্যাঁ, অপরাধিক প্রবৃত্তি কে লোক, মাফিয়া ও মাফিয়াও কি সরগনা বখলাট মে, ये उनकी समझ में आ रहा है कि दीदी जा रही है, 2 मई तो दीदी गई, ये मुहावरा सबकी जवान पे, और बौखलाहट में वो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को डराने की धमकाने की कोशिश कर रहे हैं। मैं आप सब मीडिया के प्रबुद्ध जन हैं, आपको बताना चाहता हूं कि हम भारतीय जनता पार्टी के देव दुर्लभ कार्यकर्ताओं में से एक दिग्विजय है, और दिग्विजय के ऊपर जो कोशिश की गई उनके घर पर उसकी निंदा करने के साथ साथ मैं चेतावनी भी देता हूं
कि भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता है दिग्विजय के लिए जाल लगा देगा मेरे जैसे असंख्य कार्यकर्ता। दिग्विजय अकेला नहीं है इस भ्रम में, नहीं रहे और इस भ्रम में भी नहीं रहे कि वो हमसे बच जाएंगे या कहीं छुप जाएंगे। पाताल में भी छुपे होंगे तो खींच के निकाल के लाएंगे। और इस तरह के जितने माफिया और सरगनाएं आपराधिक प्रवृत्ति के लोग हैं उनकी समय सीमा तय है 2 मई। 3 मई से सब सलाखों के पीछे होंगे, एक भी नहीं बचेगा। ढूंढ ढूंढ के लाएंगे, घर में घुस के निकाल के लाएंगे। भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनते ही ये सब जेल के अंदर होंगे, हथकड़ियों के अंदर होंगे, सलाखों के पीछे होंगे और भाजपा के नीचे होंगे। ये लोग कौन हैं जो आप है? हमने बताया कि ये सब तृणमूल के द्वारा प्रायोजित लोग हैं जो भाजपा को डराना चाहते हैं। और हम डरने वाले नहीं है। शेर के बच्चे अगर स्यारों से दहशत खाएंगे सोचिएगा फिर वो कैसे जंगल में रह पाएंगे।